किसी को बहुत ज्यादा डकार आती हो, ये एक तरह की तकलीफ है। एक तो खाने के बाद हमें डकार आती है कि खाना हजम हो जाता है, वो एक मसला अलग है। एक किसी को बहुत ज्यादा डकार आती हो तो सूरह यासीन 23वां पारा आयत नंबर 67 68, ये दोनों आयतों को सुबह में 10 मरतबा पढ़ना है, शाम को 10 मरतबा पढ़ करके पानी पर दम करके वो पानी पिए, तो इंशाल्लाह बहुत जल्द शिफा होगी। वो कुरान की आयत है, वलौ नशाउ लमसखनाहुम अला मकानतिहिम फमस्तताउ मुदिय्यन वला यरजिऊन वमन नुअम्मिरहु नुनक्किसहु फिल खल्क अफला याक़िलून।